अरे चेतना जी, आप ये क्या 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 कर रही हैं? हाँ चेतना जी, ये ठीक नहीं हो रहा है। और आपने मुझे ऊपर क्यों बुलाया इस टाइम मैसेज करके? अच्छा, तुम्हें पता नहीं है इतनी रात को मैंने तुम्हें ऊपर मैसेज करके क्यों बुलाया? इतने भी भोले नहीं हो तुम। चेतना जी, आई थिंक कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है हमारे बीच। आप गलत समझ रही हैं। मैं कुछ गलत नहीं समझ। जब तुमने मुझे पीछे से हक करा था ना, तभी मुझे तुम्हारे इंटेंशन पता चल गए थे।